चलो बेशरम हो गेल हसरे के कर लाई के हसरे वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आप लोगों का स्वागत है। तो आज हम लोग करने वाले हैं प्रैंक। तो चलिए चलते हैं और आपको दिखाते हैं और लास्ट तक बने रहे। अगर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना और अंत तक बने रहा, बहुत अच्छा वीडियो है। और अभी दिखाते हैं आपको कौन सा प्रैंक करने वाले हैं। तो ये रहा स्पीकर, ये इसमें है और इसमें हम लोग पादने वाला सॉन्ग बजाएंगे। तो बहुत मजा आने वाला है। तो अगली वीडियो में आप लोग ना इस वीडियो में अगर आप पहली बार आए तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर दिए। चलिए शुरू करते हैं आज के प्रैंक। अरे हो रहा है डालने के लिए, देखिए तो आइए रहे हम, आइए रहा बंदा जो काम करने वाला है। तो बोल दो कि चलो। रेडी हो गई? रुकिए, चलो। ए इतना भीड़ ना यार, ऐसे जी बस रे, आराम से हम लोग का लेते हैं। चल चल चल, हंस मत हंस। दुकान बना के बैठल है, जू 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 खड़ा खड़ा। अब हे जा तू, अब हे जा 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 हो जा हो जा हो जा। हाँ जा हो जा, रेडी रेडी। बेशरम हो गेल हसरे के कर लाई के हसरे मूड एकदम थारा एकदम खराब हो गया हमारा। अब मन करता अगर यही में दुश्मन कौन रही तो टांग हम पटक दिले रहते। सही बात। अब बताओ हम भाई एक का भगा दस ना, हमार दिमाग हमारे खराब हो हटा करा के बस यार। जो किन के लाओ, जो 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 लेके आओ। नो हाथ में अच्छा से कोई जा हो जा ना। रेडी 1 2 3। अरे यार रे, ये झूला नवाब बाक यार। जो जो बूटी तू लेगा, जो बूटी तू लेगा। ए ताकसन मन अंदर है ना रे, अंदर जो ना रे। रेडी 1 2 3 चालू कर दो। भाग गई जो ना रे, बाइक यार ये अच्छा नहीं खा समझ। सहीला के देख, सहीला नहीं चाची गोर में ए रुक ना ना पहले एकरा में कर तू जो हेल तोरा का भाई के नहीं हम गए कि है तो तोरा से बेसी रहत। अंदर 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 हेल देख नहीं करे समझ तो ज्यादा अच्छी पूरा ताकत ना भाई। तू ऐसे करबे तो हम तुरंत चिड़ै के देखी गिने के कागज चिड़ै जाता को तो हुनी था आजा हो चिड़ै 3 चालू कर अरे हाय चला चला जा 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 जब धीरे से सब कुछ ले ला। हम दुकान बनाएंगे, दुकान बनाएंगे।
कहाँ बोलो रे? भाई क्या कर दे अरे उड़ उड़ पकड़ूंगा हट जाओ घर में काट के मोबाइल बा उहे बोलैला कि आओ तनी जला चाट काट दे जू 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 स्टार्ट कर रहा ओए ये हटाओ रे करके स्टार्ट करो और बजाओ कर में भिरी जाओ कर भिरी जा कहाँ से बजा क्यों सो रे हेलो कैमरामैन तो आपको कैसा लगा वीडियो मतलब प्रैंक हम पूछ रहे हैं आपको कैसा लगा बोलिए लगा प्रैंक अच्छा लगा बुरा लगा खराब लगा बहुत खराब लगा बहुत अच्छा लगा मजाक लगा पकड़ो पकड़ो पकड़ पकड़ा गई फाइनली बुढ़िया को गले के बादल लगैले बगा ई का बना अम्मा प्यास लगा अम्मा प्यास क्वेश्चन पढ़ता है अरे क्या हो अंदर जो किन के लेके आओ जब फिंगर किन के लाते देखते चलो टिप रे बस ना तू भाग जाता मजा लगा प्रैंक में ऐसा तेंदर दा मजा लगा कैसा लगा बताओ कुछ चलो हो गया आज की इतना ही काफी है 1 रुपया के तेंगे ओ बे 1 रुपया का हमारा दिखाओ हमको दिखाओ लाइक कैसा लगा ना भूले।